में तो बड़ा किया गया। का का क्या आज देखो बारिश दस बजे से काफ़ी तेज़ आ रही है फिर भी मेरे हिसाब से करीब सात सौ लोग आए छः सौ सात सौ लोग आए हुए हैं तो इन लोग का तो बहुत शुक्र अदा करना चाहता हूँ कि इतने बारिश में भी लो ये लोग आए अब यानी ज़रूरतमंद लोग हैं ये जिसको चश्मे वाटाप हेल और सभी सुविधा हमारे पास में है और आने वाले सात दिनों से ये इवेंट चल रहा है जैसे तो किशोर को मेरे जी ने मिली हैले साहब ने भी लिए और आशीर्वाद नगर ने भी लिए और, और उसके बाद में कम से कम मेरे हिसाब से सत्तर से अस्सी लोग ने आँखों का ऑपरेशन भी किए मैंने दो तीन बस भरते भर के गई है तो बस ऐसे आप लोग मीडिया वालों का सपोर्ट है हमारे को हाईलाइट किए पर हम लोग तो इसमें कभी इंटरेस्टेड नहीं रखते राजनीति में इसमें लेकिन हम लोग तो पंद्रह साल से जो प्रोग्राम कर रहे हैं हमें सिर्फ समाज की सेवा करना है कोई हमारा उद्देश्य कुछ और नहीं है आ, जैसे कि हर साल जैसे कि हर साल उनका बर्थडे इसी तरीके से मनाते हैं तो अफकोर्स हम लोगों को बहुत खुशी होती है और हम लोग चाहते हैं कि जैसे सब लोगों का प्यार उनको हर साल मिलता है वो जब तक बोलते हैं जब तक जिंदगी में है तब तक उनको ऐसा ही प्यार और हमेशा उनके साथ ये प्यार बना रहे और लोगों से हम चाहते हैं कि लोगों का लोगों की दुआ लिए हमेशा काम आए और वो ही जिंदगी में इन लोगों के साथ के अपना हैं आपल्या नागपूर शहरातले सामाजिक व्यावसायिक अशा प्रकारचं व्यक्तिमत्व माननीय भाई शेख यांच्या वाढदिवसानिमित्त दरवर्षी आणि यावर्षीसुद्धा विविध म्हणजे मागील आठ दिवसापासून विविध क्षेत्रामध्ये आरोग्य शिबिर नेत्र शिबिर याचे आयोजन केलेलं आहे आणि त्या माध्यमातून जे गरजू व्यक्ती आहे त्यांना चष्मे उपलब्ध आणि आजारा व्यतिरिक्त आजारा जे आजार असतील त्यांचे ऑपरेशन निशुल्क अशा प्रकारचं यांच्या वाढदिवसानिमित्त आयोजन आहे आणि आजच्या या दिवशी चष्मे वाटप जे हप्ताभर झालं त्याच्याबद्दल चष्मे वाटपाचा कार्यक्रम आहे म्हणून मी किशोर कुमीर या मित्रपरिवारातर्फे मान्य सिराजभाई यांना शुभेच्छा द्यायसाठी या ठिकाणी आलो आणि असाच जो आज संपूर्ण यांच्या वाढदिवसानिमित्त गरजू व्यक्तींना लाभ मिळत आहे आरोग्य शिबिराच्या माध्यमातून असाच पुन्हाही त्यांना दीर्घ आयुष्य लागवं आणि त्यांचा वाढदिवस अशा मोठ्या रूपात होऊन सर्व गरजू व्यक्तींना त्यांचा लाभ व्हावं हो। अशी या ठिकाणी शुभेच्छा द्यायसाठी या ठिकाणी त्यां या ठिकाणी आलेलो आहे मैं रूपा पंडित कारा न्यूज डायरेक्टर जैसा कि मैंने कहा कि बहुत कम मार्गदर्शक होते हैं जो फर्श से लेकर आज तक आप लोगों को बैठाते हैं और शायद उनमें से मैं एक हूँ सत्रह साल की उम्र में पत्रकारिता से अपना करियर की शुरुआत की और आज इस मुकाम में हूँ कि उसी चैनल में एज अ डायरेक्टर पोस्ट पे हूँ जहाँ पर मेरे साथ जो है पच्चीस से ज्यादा टीम तो बहुत अच्छी टीम